नमस्कार प्रिय दर्शकों, एस्ट्रो वास्तु चैनल में आपका स्वागत। आज का विषय है वात, पित्त एवं कफ। प्रकृति जो है 5 तरह के तत्वों से बनी है: वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी एवं आकाश। आयुर्वेद के अंदर 3 तरह के दोष होते हैं। पहला दोष है वात दोष, वायु एवं आकाश तत्व इसमें होता है। फिर पित्त दोष, इसमें अग्नि तत्व होता है। और उसके बाद कफ दोष, इसमें पृथ्वी एवं जल तत्व की चीजें होती हैं। यदि हमारे शरीर में वात, पित्त एवं कफ का जो बैलेंस है वो ठीक रहता है तो जातक स्वस्थ रहता है। यदि किसी जातक में वात, पित्त एवं कफ का बैलेंस गड़बड़ा जाता है तो ऐसे जातक को उससे संबंधित रोग हो जाता है। अब पहले आ जाएगा वात। ऐसा जातक जो है कम वजन वाला, पतला होता है, त्वचा में रूखापन, आवाज में रूखापन, चलते समय हड्डियों से आवाज आना, इनका पेट साफ नहीं होता है, उसके बाद इनको गैस बनती है, उसके बाद डकारे आना और नींद पूरी ना होना, ये इनके लक्षण हैं। ऐसे जातक हमेशा जल्दबाजी में रहते हैं। सर्दी एवं बरसात के मौसम में वात बढ़ता है, अर्थराइटिस आ जाता है, कॉन्स्टिपेशन आ जाता है और पैरालिसिस जैसी समस्याएं हो जाती हैं। अब आ जाएगा उपाय। तिल या मूंगफली के तेल का सेवन करें, तिल के तेल से मालिश करें, गर्म और ताज़ा खाना खाएं, इनको वॉकिंग और मेडिटेशन आदि करना चाहिए। अष्टगंधारिष्ट का सेवन करें और गिलोय या एलोवेरा के जूस का सेवन करें। अब दूसरे नंबर पे आ जाएगा पित्त। ऐसे जातक मध्यम होते हैं, काठी के होते हैं शरीर से, इनकी जो त्वचा होती है उसमें जलन होती है, बहुत पसीना आता है, बालों का जल्दी सफ़ेद हो जाना होता है, इनका डाइजेशन अच्छा होता है, ये गुस्सेल स्वभाव के एवं साहसी होते हैं। पित्त बढ़ने के कारण आ जाता है एसिडिटी, अल्सर, रिफ्लेक्स एक्शन आदि समस्याएं होती हैं। तली हुई चीज़ें, मसालेदार खाना, चाय, कॉफ़ी, सॉफ्ट ड्रिंक आदि से भी पित्त बढ़ता है। देर रात तक है ना जागने से भी पित्त बढ़ता है। वसंत ऋतु में भी पित्त बढ़ता है। अब उपाय। जातक को निश्चित समय पर खाना खाना चाहिए, आंवले का सेवन करें, काले मुनक्के को रात भर भिगोकर उसका सेवन करने से पित्त कम होता है। ऐसे जातकों को जॉगिंग और स्पोर्ट्स आदि खेलना चाहिए। अब तीसरा आ जाता है कफ। ऐसे जातक का वजन ज़्यादा होता है, इनके अंदर वेट गेन करने की टेंडेंसी होती है, त्वचा चिकनी, आवाज़ में मिठास, कम बात करने वाले, आलसी और ज़्यादा सोने वाले होते हैं। फैटी फूड्स एवं स्वीट्स जो है आदि से भी कफ बढ़ता है। ऐसे जातक का डाइजेशन अच्छा नहीं रहता। अब ऐसे बसंत ऋतु में जो है कफ बढ़ता है। अब है ना उपाय। ऐसे जातक को उपवास करना चाहिए, ऐसे जातक को साइकिलिंग और मेडिटेशन करनी चाहिए। और इसके बाद आ जाएगा ऐसे जातक को गर्म और सूखे क्लाइमेट में रहना चाहिए। भुने हुए चने और बाजरे की रोटी का सेवन करें। आपको हमारा कार्यक्रम कैसा लगा, इस पर अपनी राय ज़रूर दें। यदि कार्यक्रम अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।